हेलो चिल्ड्रंस, मैं अभय प्रताप और आप देख रहे हैं एपी ड्राइंग। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको क्वेश्चन मार्क से पैरेट का चित्र बनाना सिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से, हो सके तो आप मेरे साथ ही बनाते रहिएगा। यहाँ पे आपको करना क्या क्या होगा प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम एक ऐसे क्वेश्चन मार्क बनाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है। एक क्वेश्चन यहाँ मार्क, यहाँ पे ये हमारा हो गया। और प्यारे बच्चों, पैरेट का फिगर बनाने से पहले आपसे मेरा एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है। अगर आपको जो है पैरेट की स्पेलिंग आती है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ साथ में ये भी कमेंट करके बताइएगा प्यारे बच्चों, पैरेट खाता क्या है, यानी उसका भोजन क्या है प्यारे बच्चों। ये हो जाने के बाद देखिए, यहाँ से आप ऐसे नीचे की तरफ एक ऐसे कर देंगे, नीचे की तरफ हल्का सा इसको झुका देंगे। झुकाने के बाद प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम इसको अंदर की तरफ ऐसे ले जाएंगे। बहुत ही आसान तरीका प्यारे बच्चों, बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। लास्ट तक देखते रहिएगा, मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ प्यारे बच्चों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। फिर इसके बाद यहाँ से ऐसे करना है, इसको हमें ऐसे ऊपर की तरफ करते हुए यहाँ से ऐसे मिला देना होगा। मिलाने के बाद देखिए, यहाँ से जो हमने क्वेश्चन मार्क बनाया है, इसको जो है ऐसे नीचे की तरफ हम ले जाएंगे। नीचे की तरफ ले जाने के बाद प्यारे बच्चों देखिए कितना आसान है, ऐसे ऊपर की तरफ ले जाएंगे। बहुत ही आसान है प्यारे बच्चों। और आप हमें जो है पैरेट की स्पेलिंग कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा प्यारे बच्चों। हम जो है आज आपको कलर भी करना सिखाएंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे ऐसे उल्टा उल्टा 3 लिखिएगा। फिर इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे। यहाँ पे आप बना दीजिए पैरेट का लेग, और एक यहाँ पे हम ब्रांच बना देंगे जहाँ पे जो है पैरेट बैठी हुई है। ये हो जाने के बाद यहाँ से ऐसे अंदर की तरफ करिएगा। फिर इसको हमें ऐसे मिला देना होगा प्यारे बच्चों। यहाँ पे चोंच को थोड़ा सा हम और नुकीला कर देंगे। ये हो गया हमारे पैरेट की चोंच प्यारे बच्चों। फिर इसके बाद यहाँ पे आई बना देंगे। आई को ब्लैक कर दीजिएगा और इसके ऊपर ऐसे ऐसे बना दीजिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा प्यारे बच्चों। तो चलिए हम अब जो है पैरेट को कलर भी कर देते हैं। Hush, little baby, don't say a word.